बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 61 न्यूज़ के साथ मैं हूं फहद शहजादा। चलते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। लाहौर में रावी पुल, माल रोड, गुलबर्ग, डेवस रोड और घड़ी शाहू समेत मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमे मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान हल्की और तेज़ बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई की है। शहर में दरियाए रावी के सैलाबी पानी के बाद शदीद बारिश ने सड़कों पर पानी की सतह में मजीद इजाफा कर दिया। दूसरी अब ननकाना साहब गिरदोनवा में मूसलाधार बारिश से रशीब इलाके ज़िराब आ गए। बारिश के बाद शहर की मुतादिद सड़कों पर पानी जमा हो गया। मुतादिद फीडर स्ट्रिप होने से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली मुअत्तल, जबकि बारिश के बाद गलियाँ और बाजार नदी नालों का मंजर पेश कर रहे हैं। इसके अलावा चिचवातनी, डियाई खाल, ओकारा, वजीराबाद शहर और मुलगा इलाकों में बारिश, वेहाड़ी के अलावा इलाकों में मूसलाधार बारिश से बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई।